हाल हवे आखो दी तो तारी हटवा पड़ा रही है भाई, हवे तो हटवा दे। हाल हाल जावा दे, हाल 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 जावा दे, हाल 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 उभो था, हाल जावा दे, हवे रस्तो रोक में हाल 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 उभो था, हाल हाल उभो था, हाल बस। वाह भाई वाह, सरस। सोशल मीडिया पर एक शेर का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसको देखकर आप भी खौफ खा जाएंगे। एक फॉरेस्ट गार्ड आधी रात अपने घर जा रहा था, तभी उसका सामना एक शेर से हुआ जो बीच सड़क बैठा था और उसकी तरफ देख रहा था। फॉरेस्ट गार्ड ने काठियावाड़ी बोली में उससे बात करना शुरू किया। फॉरेस्ट गार्ड ने उसे भगाने के लिए ऐसी आवाज़ भी निकाली जिसे सुनकर वो जंगल की तरफ निकल गया। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें फॉरेस्ट ऑफिसर की बोली और शेर को भगाने जो एक अजीब तरह की आवाज़ लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच रही है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो गिर का है, जिसे अब तक करीबन 8000 से ज़्यादा व्यू मिल चुके हैं। तो आप भी देखिए फॉरेस्ट गार्ड और शेर के बीच की आधी रात की गुफ्तगू का ये वीडियो। हाल हवे आखो दी तो तारी हटवा पड़ा रही है भाई, हवे तो हटवा दे। हाल हाल जावा दे, हाल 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 जावा दे, हाल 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 उभो था, हाल जावा दे, हवे रस्तो रोक में हाल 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 उभो था, हाल हाल उभो था, हाल बस। वाह भाई वाह, सरस। हाल हवे आखो दी तो तारी हटवा पड़ा रही है भाई, हवे तो हटवा दे। हाल हाल जावा दे, हाल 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 जावा दे, हाल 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 उभो था, हाल जावा दे, हवे रस्तो रोक में हाल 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 उभो था, हाल हाल उभो था, हाल बस। वाह भाई वाह, सरस।